तो जवाब बच्चे में संस्कार चौपट रहे बीजू मुन्नी तोते से खाली जगह गिराने को कहती है तो जवाब आवश्यक मुन्नी तोते से आम गिराने को कहती है त्रीज पुरुष पौधे को खाली जगह के जरिए उखाड़ना चाहता है तो जवाब आवश्यक पुरुष पौधे को रस्सी के जरिए उखाड़ना चाहता है

औरत अपने बच्चों को अपने लोगों के साथ खेलने की राय देती है पांचवों पौधा खाली जगह की तरह हंसता है तो जवाब पौधा बच्चों की तरह हंसता है प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए पहलू स्त्री नन्हे पौधे को क्यों उखाड़ फेंकना चाहती है नन्हे पौधे को उखाड़ कर फेंकना चाहती है क्योंकि उसे लगता है कि वहाँ पौधा लगाकर उसकी जमीन हड़पने की साजिश हो रही है सुब्बाराव ने क्या खेल किया था अवश्य सुब्बाराव ने एक दिन वहाँ समुद्र बनाया था और उसके तट पर मीनाक्षी टेम्पल की रचना की थी त्रीजु पौधे की क्या विशेषता है पौधे की यह विशेषता है कि वह बढ़ता है और बड़ों के उखाड़ने से नहीं उखड़ता है जबकि बच्चों उसे आसानी से उखाड़ लेते हैं चौथो आखिर में औरत क्या करना चाहती है आखिर में औरत उखड़े हुए पौधे को मुन्नी के हाथ से लेकर अपने हाथों से जमीन में गाड़ देना चाहती है पांचवा पौधा किसका प्रतीक है पौधा हमारी राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है आठवां इस एकांकी से हमें क्या संदेश मिलता है जवाब नन्हा सा पौधा एकांकी से हमें अपने देश की विविधता में एकता का संदेश मिलता है प्रश्न त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए पहले पुरुष को किस बात का डर है बच्चों ने जिस जमीन पर पौधा लगाया है वह जमीन उस पुरुष की है पुरुष को इस बात का डर है कि किसी दिन बच्चों के माँ बाप यह कह सकते हैं कि यह पेड़ उनके बेटे का लगाया हुआ है इसलिए यह जमीन उनकी है बीजू पौधा कब निकल आया जवाब अवश्य पुरुष ने चौधरी नाम के लड़के से पूछा था कि उसके अहाते में पौधा किसने लगाया है तो लड़के ने जवाब दिया कि और उसके दोस्त जब गाच खेल खेल रहे थे उस समय यह पौधा जमीन से अपने आप निकल आया सब बच्चे क्या देखकर हंसने लगे पुरुष ने पौधे को जमीन से उखाड़ने की बहुत कोशिश की पर पौधा नहीं उखड़ा तब उसने पौधे में रस्ती बांधी और स्त्री पुरुष मिलकर रस्सी खींचने लगे यह देखकर सब बच्चे हंसने लगे चौथों मुन्नी के पिता किस चमत्कार मानते हैं? मुन्नी के माता पिता ने नन्हे पौधे को उखाड़ने के लिए पूरी ताकत लगा दी थी पर पौधा अपनी जगह से टस से मस नहीं हुआ पर मुन्नी जब पौधे को उखाड़कर अपने हाथों में ले लेती है तो मुन्नी के पिता इसे चमत्कार मानते हैं। पांचवो एकांकी के पात्र राष्ट्रीय एकता के प्रतीक कैसे बन रहे अहमद तो गोखले सुबाराव चौधरी तथा मुन्ना मुन्नी अलग अलग भाषाएं बोलने वाले बच्चे हैं वे सब मिलकर खेलते हैं मुन्नी और मुन्ना की माँ जब उनसे कहती है कि गोखले मराठी है सुबाराव साउथ इंडियन है और चौधरी बंगाली है और ये अपने नहीं है तो उसके बच्चे उसकी बात नकार देते हैं सभी बच्चे सामूहिक उद्देश्य के प्रति समर्पित है यह सब राष्ट्रीय एकता का ही प्रतीक है प्रश्न चार प्रश्नों के उत्तर पांच वाक्यों में दीजिए। को कौन-कौन सी बात समझ में नहीं आई वीडियो ने पोस्ट करो बीजू बच्चों द्वारा गाए गए गीत का भावार्थ लिखे थैंक यू